हेलो दोस्तों, देखिए ये लिवर और हार्ट है चिकन का। आप लोग खाते हो क्या? हम तो खाते हैं। आज बनाया हूँ इसको। देखिए ये प्याज फ्राई कर लिया पहले। इस प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेंगे दोस्तों। उसके बाद अभी डालेंगे ये लिवर सब। देखिए चिकन। आप लोग भी कभी खाए हैं तो ज़रूर बताना दोस्तों, कमेंट पे लिखना। ये सिर्फ जो लोग नॉनवेज खाते हैं उन लोगों के लिए है। मुझे तो बहुत टेस्टी लगता है। मैं तो खाती हूँ अक्सर, कभी कभी ला के बहुत अच्छे से बना लेती हूँ। इसका टेस्ट भी बहुत मस्त है। यम यम। कभी ट्राई करो, बहुत अच्छा लगेगा।